दोस्तों आज हम चिकन बनाने वाले हैं, तो चलिए शुरू करते हैं डिफरेंट तरीके का चिकन। तो सबसे पहले हम प्याज को फ्राई करेंगे और थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन करेंगे। अब हमारी प्याज लाल हो गई है, अब हम इसको निकाल लेते हैं। इसी तेल में हम सारे खड़े मसाले डालेंगे, जीरा, काली मिर्च, लौंग, इलायची, तेज़पत्ता, हींग और सूखी साबुत लाल मिर्च। और फिर करी पत्ता डालेंगे, करी पत्ते से टेस्ट अच्छा आता है, तो आप भी ज़रूर डालें। अब इसी तेल में हम हल्दी पाउडर डालेंगे और 1 चम्मच मिर्ची पाउडर डालेंगे। तेल में डालने से टेस्ट भी अच्छा आता है और रंग भी बहुत अच्छा आता है। धीमी आंच करके डालें। फिर इसी में हम चिकन डालेंगे। चिकन डालने के बाद हम इसे अच्छे से चलाएंगे ताकि जो हमने हल्दी और मिर्च डाला था और बाकी मसाले हैं वो सब मिक्स हो जाएं। देखिए अब सब मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम नमक डालेंगे, फिर धनिया पाउडर डालेंगे और थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे, ज़्यादा नहीं, और इसे अच्छे से मिलाएंगे। हम्म मैंने चिकन में कम से कम मसाले का इस्तेमाल किया है। आप भी बनाइएगा तो इसी तरह से डालिएगा, बहुत टेस्टी बनता है। अब कुटा हुआ अदरक और कुटा हुआ ही लहसुन डालेंगे। हमने बारीक कूट लिया है, पीसा नहीं है हमने। और टमाटर भी मैंने बारीक काटा है और उसको भी डाल दिया है। अब इसे हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो गया अब हमारा। अब हम इसमें 1 गिलास पानी डाल देंगे। पानी डालने के बाद आप लोग ज़रूर एक बार चला दें नीचे से, नहीं तो नीचे जो मसाला बैठा होता है तो जलने की संभावना रहती है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक देंगे। 10 मिनट बाद मैंने इसको खोला है। अब खोलने के बाद फिर मैंने इसे एक बार चला दिया है। जो हमने ब्राउन की थी प्याज, उसको हम हाथ से मसल के डाल देंगे। और फिर इसको दोबारा से मिक्स कर देंगे अच्छे से। और फिर इसे 10 मिनट के लिए ढक देंगे। देखिए अब हमारा सारा मसाला चिकन में मिक्स हो चुका है। जो तेज़पत्ता है अब उसे हम निकाल देंगे। अगर नहीं निकालेंगे तो उससे ना थोड़ा कड़वापन आ जाता है। अब शुरू होगी चिकन की भुनाई। ये जो जितना पानी है इसको हमको सुखाना है, भुनेंगे। देखिए अब हमारा भुन गया है चिकन। दोस्तों ये थोड़ा जो आपको ब्राउन सा लग रहा होगा चिकन, मेरे घर में
प्याज को ज़्यादा ब्राउन खाते हैं, इसीलिए मैंने ज़्यादा ब्राउन किया था। आपके घर में जिस तरीके से खाते हैं आप लोग उसी तरीके से ब्राउन कीजिएगा। चिकन हो गया है तैयार। अगर आपको सालन डालना है तो पानी थोड़ा सा डाल सकते हैं। मैंने थोड़ा सा डाला है क्योंकि थोड़ा सा सालन मुझे चाहिए था। इसमें ऊपर से आप हरा धनिया डाल दीजिए। तो रेडी हो चुका है हमारा चिकन। अब ये एकदम फाइनल टच पे है, एकदम तैयार हो चुका है। अब हम गार्निशिंग करते हैं इसकी। देखिए, आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कीजिए।